इतना तुरंत पी लिया कि गाड़ी में बोतल था नहीं ना। बोरा खाली भालू देख के आए। थक गया बहुत खाते हुए। सीन अच्छा अच्छा है, पेड़ पौधा लगा हुआ है। फोन ले ला एक। नहीं ना, तो हम खाली वीडियो लेते हैं। क्या है ये हिरन? लिखा है देखो ना, हिरन क्या लिखा है? क्रिस हाँ वही हिरन। कृष्ण मिरक। शॉर्ट करके लीजिए, ज़्यादा लंबा नहीं लीजिएगा। लेकिन पूरा निकलता है, सांस लेने के लिए निकलता है, ज़्यादा देर थोड़ा रह पाता है। देखो तैर रहा है तो नीचे नीचे निकलेगा, यहाँ निकलेगा, इधर निकलेगा। देखो तैर रहा है, देखो यहाँ निकलेगा, निकल निकल जा रहा है उधर तैरते हुए, देखो जा रहा है। देखो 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 भाई, देखो भाई देखो, फिर डुबकी लगाएगा, पूरा डुबकी लगा रहा है। देखो फिर डूब गया, तैर रहा है पूरा। वहीं जाकर निकलता है जहाँ इधर नहीं निकलता है। देखो वहीं जाकर निकलेगा, ये देखो, निकलो निकलो निकलो, ये देखो। पानी छोड़ता है क्या? निकल जाएगा, सांस नहीं लेता है। पानी छोड़ता है नहीं, हवा छोड़ता है। यहाँ भी है देखिए
देखो भालू जो है सो खुजला रहा है। हाँ रे वो कैसे सुता है जी? खुजला रहा है, मम्मी आगे चलिए। खुजला रहा है। ऐ देखो जब भेंट करके आना ला जाएंगे किसी दिन तक। खुजला रहा है, नहाया नहीं होगा। हाँ बैठा हुआ है, यहाँ देखा तो। उधर से आ रहा है, देखो देखो इसका मुंह देखो, सुअर इसका मुंह है इसका। कैसे नहीं दिख रहा है मुंह? कांटा इसका जहरीला होता है। चलो कौन सा शेर है? तेंदुआ है, शेर नहीं है। लीपर्ड, अरे पेट। हाँ कुछ एक्सरसाइज नहीं करता है, देती है और खा खा के मोटा हो गया। जंगल का तेंदुआ तो रहता है पूरा, ये रहता है। इसका नाम लिपर्ड है। हाँ लेपर्ड है। बहुत तेज भागता है। भागो नहीं पाएगा। ये तेंदुआ है। लिपर्ड लिपर्ड। हाँ वही इसका देखो, ये ठीक है। इसका ठीक है। हाँ ये थोड़ा सा साइज। अंदर घुसना है क्या? ये ले बना देना मेरे को।
खाली यही वो अच्छा लग रहा है। कौन सा मछली है? एलिगेटर फिश। बाहर आने का कोशिश कर रहे हैं।
जाएगा क्या मिलने? अंदर घुसा दूँ? अंदर जाएगा? जाओ मिल के आना। क्या इन पकड़ेगा? तुम भी पकड़ लेना उसको।